सो हे गाइस, वेलकम बैक टू चैनल एंड यू वाचिंग द फायरफ्लाई किड। आई होप आप लोग व्लॉग्स एंजॉय करेंगे। सो आज अपने पास है पल्सर N160। सो आज इसका टॉप एंड टेस्ट करने वाले हैं, कितना जाती है नहीं जाती है। देखो लुक्स अच्छा है, साथ में ये वाला MT जैसा लगता है मेरे को, क्यों नहीं पता। अगर आप लोग एग्री करते हो तो ज़रूर बताना। तो लेट्स सी, इसमें मोड्स भी है पता है, ऑफ रोड है ये। मोड चेंज कहाँ से करते हैं भाई। सो गाइज, इसमें 3 मोड है, रोड, रेन और ऑफ रोड। तो आई गेस रोड में चलाना बेहतर होगा। ऑफ रोड में मे बी ABS हटा देता है आई गेस। लेट्स सी। तो फर्स्ट गियर कितना जाती है देखते हैं। 36, सेकेंड गियर 54 और ये थर्ड गियर लगा दिया है 85, फोर्थ गियर 107 में लिमिटर है और ये 5th गियर लगा दिया मैंने। सिक्स तक गई है अभी तक। वन 129 तक गई है अभी तक। लेट्स सी। कॉर्नर्स पे भी स्टेबल है गाड़ी। और ये 5th गियर लगाते हुए फिर से और ये चाचा साइकिल लेते हुए फिर से। ये रास्ते में ये लोग ऐसे क्यों चले जाते हैं भाई, समझ नहीं आता मेरे को। बहुत माथा गर्म होता है ऐसे इंसान को देख के। मन करता है उतर के बहुत मारूं भाई, चमाट चमाट। गाड़ी थोड़ी वॉबल कर रही है हवा आने पे। नाइस। फोर्थ गियर उतार के थोड़ा सा रन अप, 5th गियर देके देखता हूँ 120, 22, 23। बाबा गाड़ी जो वॉबल कर रही है। वन 32, 132 ही है क्या? वन 133 में लिमिटर है। 133 में लिमिटर है गाइस इसका। ओके। कॉर्नर्स पे थोड़ा सा मतलब कॉन्फिडेंस लैग हुआ मेरा, क्योंकि गाड़ी वॉबल कर रही है हवा, मतलब हवा की वजह से। ठीक है भाई, मैं समझ गया, रहने दो। सो ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताओ। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए राइड सेफ एंड राइड हार्ड गाइज। बाय बाय।